I'm watching every Studio Ghibli movie and ranking them in a tier list, starting with the most iconic one, Spirited Away. So this story is about a girl named Chihiro जो कि अपने पेरेंट्स के साथ कहीं जा रही होती है and they stumble upon a mysterious gate. जैसे वो उस गेट को पार करते हैं they find a mysterious and a magical place. Without spoiling anything, उस जगह पे बहुत सारे creatures होते हैं, spirits होती हैं एंड उसके पेरेंट्स के साथ कुछ हो जाता है. चिहिरो को अपने पेरेंट्स को बचाना है, सो शी हैज टू डू एवरीथिंग शी कैन टू सेव देम. आई रियली एंजॉयड दिस. इसका एनिमेशन बहुत अच्छा था. ऑनेस्टली ये चीज मैं गिबली की हर मूवी के लिए कह सकता हूँ. बट कंटिन्यूइंग विद आवर रिव्यू, इसका बैकग्राउंड स्कोर, इसकी स्टोरी टेलिंग, अगेन इसका एनिमेशन, इसके कैरेक्टर्स, एवरीथिंग इज सो वेल थॉट आउट एंड सो ब्यूटीफुल. अगर आप लोगों ने एक भी अब तक स्टूडियो गिबली की मूवी नहीं देखी है, दिस इज अ मस्ट वॉच. एंड आई थिंक मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, दिस इज द easiest tier. I'm going to review other Studio Ghibli movies as well, so please subscribe to my channel and drop your comments below. Stay tuned for the next part. तब तक के लिए goodbye.